मिस्टर अजय जी, आप कहाँ पे हैं? आपका मोबाइल के घंटी बज रहा है बहुत देर से। कोई आपको याद किया है? प्लीज जल्द से जल्द अपना फोन को रिसीव करें वरना कट जाएगा। मिस्टर अजय जी, आप कहाँ पे हो दोस्त? आपका मोबाइल के घंटी बज रहा है अजय जी। प्लीज जल्द से जल्द अपना फोन को रिसीव करें वरना कट जाएगा। कोई आपको तहे दिल से याद किया है अजय जी।